ये गाड़ी कितनी की आती होगी? ये डब्बे जैसी गाड़ी 5 लाख में तो आ जाएगी भाव। जमाइला 5 लाख रुपए, ये महंगाई तो बड़ी ना बचपन से ही। जाए खरीद के लिए। क्या भाव? लाल रंग की लेके आ जा। ये भाव तू ये क्या बोल रहा है? कैसा है, जब पास में कौड़ी नहीं थी तो गाड़ी में, अब पास में इतना पैसा है तो पैदल जाएंगे, अच्छा लगेगा क्या? जा गाड़ी लेके।